Hello, the question is given the stopping potential versus frequency plot of a substance is shown in the figure. The threshold wavelength is. हमारे पास स्टॉपिंग पोटेंशियल वर्सेस फ्रीक्वेंसी का ग्राफ गिवन है, ठीक है, और हमसे पूछा गया है थ्रेशोल्ड वेवलेंथ क्या होगा। तो सबसे पहले हम समझेंगे व्हाट इज थ्रेशोल्ड वेवलेंथ। थ्रेशोल्ड वेवलेंथ इज मैक्सिमम वेवलेंथ बिलो विच इलेक्ट्रॉन starts ejecting from the metal surface. ओके, तो इसका मतलब पहले हम क्या करने वाले हैं, हम पहले ग्राफ को रीड करेंगे, ठीक है। तो यहाँ हम देखेंगे हमारा ग्राफ जो स्टार्ट हो रहा है वो कहाँ से स्टार्ट हो रहा है, 5 से स्टार्ट हो रहा है। यहाँ की फ्रीक्वेंसी 5 × 10⁻14 हर्ट्ज से स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। अच्छा, फिर हम देख रहे हैं कि ये क्या हो रहा है, यहाँ पर अगर हम 5 की बात करें तो यहाँ पर हमारे पास स्टॉपिंग पोटेंशियल 0 है, ठीक है। स्टॉपिंग पोटेंशियल 0, इसका मतलब इससे पहले कोई भी इलेक्ट्रॉन का इमिशन नहीं हो रहा है। इसके बाद हम देख रहे हैं कि स्टॉपिंग पोटेंशियल बढ़ता जा रहा है, इसका मतलब यहाँ पे कोई ना कोई काइनेटिक एनर्जी होगी, ठीक है, इसलिए यहाँ पे स्टॉपिंग पोटेंशियल बढ़ता जा रहा है जैसे फ्रीक्वेंसी बढ़ रहा है, ठीक है। अच्छा, तो हम क्या करेंगे, यहाँ जहाँ से इलेक्ट्रॉन का इमिशन स्टार्ट हो रहा है उसके करस्पॉन्डिंग हम क्या ले लेंगे, फ्रीक्वेंसी ले लेंगे और उसके थ्रू हम थ्रेशोल्ड वेवलेंथ निकाल लेंगे, ठीक है। तो एज वी नो दैट लैम्डा इक्वल टू c by mu. What is the value of c? c is 3 × 10⁸ मीटर पर सेकेंड, और ये क्या है फ्रीक्वेंसी, इसके करस्पॉन्डिंग हम क्या ले लेंगे 5 × 10⁻14, ठीक है। अब इसको हम सॉल्व कर लेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा 3/5 = 0.6 एंड 10⁻8/14 कितना आ जाएगा ये 10⁻⁻6। अच्छा, अब हम देखेंगे हमारा कोई भी आंसर मैच नहीं कर रहा है, तो हम क्या कर रहे हैं, यहाँ एंगस्ट्रॉम में भी आंसर गिवन है, तो हम क्या करेंगे इसको एंगस्ट्रॉम में कन्वर्ट करेंगे। तो हमें क्या करना पड़ेगा 10⁻4 से मल्टीप्लाई और डिवाइड करेंगे, ठीक है। तो 0.6 को 10⁻4 से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें क्या मिल जाएगा 6000 मिल जाएगा, ठीक है। और 10⁻6 है, ये 10⁻4 है, और 10⁻4 को हम ऊपर लेके जाएंगे तो क्या आ जाएगा हमारा 10⁻10 आ जाएगा, ठीक है। तो हमारा क्या आ गया यहाँ पे 6000 एंगस्ट्रॉम, ठीक है। तो हमारा कौन सा ऑप्शन सही हो गया, बी ऑप्शन सही हो गया। होप दिस आंसर्ड योर क्वेश्चन, थैंक यू।